अरे बेटा हनुमान, आज तक मैंने असली ड्रैगन नहीं देखा। जा मेरे लिए हिमालय से एक जिंदा ड्रैगन पकड़ के ले आ। ठीक है माँ, अभी लाता हूँ। अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। ओए शेर, हट जा रास्ते से, नहीं तो एक थप्पड़ में स्वर्ग भेज दूंगा। शेर को तो भगा दिया, अब ड्रैगन ढूंढना है। ओए ड्रैगन, चल मेरे साथ, नहीं तो अभी तेरी पूंछ खींच के गांठ मार दूंगा, समझा? माँ, जल्दी बाहर आओ, आपके लिए जिंदा ड्रैगन ले आया है। अरे वाह रे मेरा लाल, तू तो सचमुच का हीरा है रे।